वीवो की तरफ से इसी स्मार्टफोन में देखने को मिल रहा है। एचडी प्लस नहीं है इस बार। वीवो ने वाई सीरीज में वीवो Y28 5G स्मार्टफोन में फुल एचडी प्लस रेजोल्यूशन के साथ डिस्प्ले दिया गया है। वैसे में हमेशा देखते हैं वीवो की वाई सीरीज स्मार्टफोन में ज्यादातर एचडी प्लस रेजोल्यूशन के साथ में डिस्प्ले दिया जाता है, लेकिन इस बार इसी स्मार्टफोन में काफी अच्छा काम किया गया है वीवो की तरफ से, जिसमें हमें फुल एचडी प्लस डिस्प्ले वीवो ने दिया है। अब चलिए बात कर लेते हैं इसी स्मार्टफोन की परफॉर्मेंस के ऊपर। डिवाइस में यहाँ पे 4GB रैम है, साथ में एडिशनल 4GB रैम दिया गया है। 6GB के साथ एडिशनल यहाँ पे 6GB रैम है और 8GB के साथ में एडिशनल 8GB रैम है। और डिवाइस में एक ही रॉम वेरिएंट है 128GB। जो भी वेरिएंट आप रैम वेरिएंट खरीदो इसमें आपको 128GB ही मिलेगा। और इसके अलावा डिवाइस की सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट है उसी स्मार्ट